पूरे में पेड़ पेड़। और यहाँ कॉर्नर में देखो छाँव के लिए मतलब ये अंकल लेटे हुए हैं, ठीक है, ऐसी लोगों के लिए छाँव की सुविधा जगह है। लेकिन वैसे जितनी भी जगह है वहाँ डेवलपमेंट के नाम पे पेड़ काटे जा रहे हैं। अरे इनसे ही तो हमें ऑक्सीजन मिलती है, इनसे ही हमें जीने के लिए थोड़ी शक्ति मिलती है, लेकिन यही काटे जा रहे हैं पूरे में हर जगह से निकाले जा रहे हैं। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, जहाँ हो सके जब भी मौका मिले, अगर कहीं पे भी कोई भी पेड़ पौधा कुछ भी कट रहा हो तो आवाज़ उठाएं, किसको हो इससे बचाएं। जय हनुमान।